तो हेलो एवरीवन, यहाँ पर मैं आपको कोल्ड एंड कफ की रेमेडी बता रही हूँ। पहले मैंने अपने जो जार हो जिसमें भी आप बना रहे हो उसको अच्छे से वॉश कर लीजिए। उसके बाद एक अदरक लीजिए और फिर थोड़े पुदीने, ये तुलसी के पत्ते हैं, थोड़ी तुलसी के पत्ते लीजिए और इन दोनों को अच्छे से कूट लीजिए एक साथ। एक 5 to 10 मिनट्स के लिए अच्छे से कूटने के बाद ये एक इस तरह सा मिक्सचर रेडी हो जाएगा। ये मिक्सचर में से हमको जूस निकाल लेना है, इसका जो भी जूस है वो एक्सट्रैक्ट कर लेना है और उसमें थोड़ा सा हनी डालना है। हनी डाल के उसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और थोड़ा सा ये काली मिर्ची का पाउडर मैं डाल रही हूँ, जस्ट अ पिंच ऑफ इट, और उसे अच्छे से मिक्स करके ये जो मिक्सचर है अपने बच्चों को पिला दीजिए।